हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू अवर चैनल। सो फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं ऑक्सीजन मास्क, जो आपको गर्मियों में बहुत अच्छी ऑक्सीजन प्रोवाइड करेगा। ऑक्सीजन मास्क बनाने के लिए सबसे पहले हम ले लेंगे एक कार्डबोर्ड। सबसे पहले हम कट कर लेते हैं, लेंथ वगैरह इसकी। हम इसको कट कर लेते हैं बॉक्स बनाने के लिए। आप इसकी जगह एमडीए बोर्ड का भी यूज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स, अब हमने इसके 4 पीसेस कट कर लिए हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम इसको चिपका लेते हैं साइड्स में, बॉक्स बना लेंगे इसको। सो इसके कॉर्नर्स में ग्लू गन से आप चिपकाए, ये ज़्यादा पावरफुल रहेगा। सो फ्रेंड्स, अब इसके बाद हम ले लेंगे वाटर पम्प। ये 3 वोल्ट टू 6 वोल्ट तक वर्क करता है। तो उसके बाद अब हम इसको होल इसके अंदर कर लेते हैं वाटर पम्प के जितना है। अब इसको भी हम फिक्स कर देते हैं बॉक्स में, जो हमने कार्डबोर्ड का बॉक्स बनाया। लास्ट पीस बचा, अब इसके अंदर स्विच के लिए एंड चार्जिंग मॉड्यूल के लिए कट कर लेंगे, जिसके में फिक्स आ जाए चार्जिंग मॉड्यूल। और ये अब इसको हम ड्रिप पाइप इसके अंदर फिक्स होती है, इतनी लीजिए। और हमने ये ले लिए ग्लू गन से, अच्छी तरह से ग्लू गन चिपका देंगे, जिससे एयर वगैरह लीक ना हो। और फ्रेंड से ग्लू गन से आप चाहो तो डबल टेप का भी यूज़ कर सकते हो। अब इसके बाद हम ले लेंगे चार्जिंग मॉड्यूल। अब इसको भी हम चिपका देंगे चार्जिंग मॉड्यूल को। इसको हम मोटर के साथ ही चिपकाएंगे, जितने में ये फिक्स हो जाए। और फ्रेंड ले लिए लिथियम बैटरी, हेलीकॉप्टर बैटरी। ये 3 वोल्ट है, और उसको भी हम पेस्ट कर देंगे अब। एंड फ्रेंड्स, अब इसको भी हमने पेस्ट कर दिया। अब उसके बाद हम ले लेते हैं स्विच। स्विच को हम कनेक्शन कर देंगे।
आने के लिए आप चाहे तो सीधा मास्क के अंदर भी अपना अटैच कर सकते हो ये। और फ्रेंड्स कैप बिल्कुल अच्छी तरह से चिपकाए जिससे एयर बिल्कुल भी लीक ना हो। और फ्रेंड्स उसके बाद हम ले लेंगे अपना स्प्रे भी फिक्स कर देंगे। रस्सी जिससे हम इसे टांग सके। आप चाहे तो इसको अपने गले में भी डाल सकते हो। इसको ग्लू गन से चिपकाओ तो अच्छी तरह चिपकाओ। उसके ऊपर एल्फी से आप कोटिंग कर दो इसकी, जिससे सेफ रहे। अब ये रेडी हो चुका है। अब इसको मैं आपको टेस्ट करके दिखा देता हूँ। फेस में ये दिया है। एंड प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल। और मैं आपको इसके साथ मास्क भी टेस्ट करके दिखा रहा हूँ जो हमने ऑक्सीजन बनाया है। सबसे पहले हम इस मास्क को, ये जो वायर हमने ले ली है इसकी रोप, इसको आप गले में भी पहन सकते हो, जहाँ साइड पॉकेट में भी डाल सकते हो। और उसके बाद हम मास्क ले लेंगे और उसके बाद हम ले लेंगे रियल मास्क। अब इसको हम पहन लेंगे जिससे टाइट रहेगा। एंड फ्रेंड्स उसके बाद इसको हम गले में डाल देंगे एंड ऑन भी कर लेंगे हम इसे। आपको इसकी आवाज़ से पता ही लग रहा होगा ऑन करके। एंड ये हवा भी अच्छी दे रहा है और आपको गर्मियों में भी इससे कोई परेशानी नहीं रहेगी। आपको ऑक्सीजन मिलती रहेगी। कार्बन डाइऑक्साइड आप जैसे छोड़ते थे वही लेते थे, अब आपको ऑक्सीजन भी मिलेगी। एंड फ्रेंड्स थैंक्स फॉर वॉचिंग दिस वीडियो। सो मिलती है अब अगली वीडियो में।